इधर हमारा मिट्टी का काम चल रहा है, मशीन खड़ा है और सामने है जो गाड़ी जा रहा है, डोजर भी चल रहा है। पूरा बारिश हो गया तो रास्ता ख़राब हो रहा है। और पास में है ये केंदुझर झोपड़ा, यह 4 लाइन बड़बिल केंदुझर का 4 लाइन के पूरा पास में ही हमारा है जो काम चल रहा है। कैनाल का मिट्टी डाला है।